दोस्तों, कभी गलती से कोई फ्रेंडली चिड़िया अगर आपके पास आ जाए तो आप कैसे पता लगाएंगे कि वो एक मदर चिड़िया है। ये लड़की यही चेक कर रही है कि ये चिड़िया अपने छोटे बच्चों की देखभाल कर रही है या नहीं, और इसलिए ये केयरफुली एक हाथ से चिड़िया का सर पकड़ती है और दूसरे हाथ से उसके पैर और उसके पेट की डायरेक्शन ऊपर रखते हुए जब लड़की को लगता है कि उसकी पकड़ स्ट्रॉन्ग है तब वो बड़ी चालाकी से उसके पेट पे तेज हवा मारती है, जिससे चिड़िया का पेट बिल्कुल खुल जाता है। और इस चिड़िया के पेट पे कोई पंख नहीं है, जिसका मतलब है कि ये अपने छोटे बच्चों की देखभाल कर रही